अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम कफ सिरप सैमवी के बारे में बात करेंगे। सैमवी सिरप को प्रोडक्टिव कफ यानी बलगम वाली खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। यह खुश्क खांसी में ज़्यादा मुअस्सर नहीं है, लेकिन बलगम वाली खांसी के लिए यह एक निहायत बेहतरीन सिरप है। यह एक नेचुरल हर्बल सिरप है जिसमें आईवी लीव एक्सट्रैक्ट पाया जाता है। आईवी का पौधा यूरोपीय ममालिक में बहुत ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है। इस पौधे का बॉटनिकल नेम हेडीरा हेलिक्स है। इस पौधे के पत्ते वगैरह को निचोड़ कर इसका एक्सट्रैक्ट बनाया जाता है और इसी एक्सट्रैक्ट को प्रोडक्टिव कफ यानी बलगम वाली खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। सैमवी सिरप के साइड इफेक्ट्स अंग्रेजी सिरप हेड्रालीन, एसीफाइल और पल्मोनोल की निस्बत बहुत ज़्यादा कम है। इसके साथ साथ सैमवी सिरप नॉन सीडेटिंग है, यानी इस सिरप को पीने से आपको नींद वगैरह नहीं आएगी। इसके साथ साथ ये अल्कोहल फ्री और शुगर फ्री है। सैमवी सिरप के अगर खसूसियात की बात की जाए तो यह सिरप बलगम को पतला करता है और जिस्म से बाहर निकालता है। इसके साथ साथ ये सांस की नालियों में मौजूद इन्फ्लेमेशन को ख़त्म करता है और सांस को बेहतर बनाता है और खांसी को ख़त्म करता है। सैमवी सिरप के अगर डोजेज की बात की जाए तो छोटे बच्चों में जिनकी उम्र 1 साल से 6 साल है उनको आधा चम्मच सुबह शाम इस्तेमाल करवाया जाता है, और जिनकी उम्र 6 साल से 12 साल के दरमियान है तो उनको 1 चम्मच सुबह शाम इस्तेमाल करवाया जाता है। 12 साल से ज़्यादा उम्र के अफराद को 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम 3 टाइम इस्तेमाल करवाया जाता है। सैमवी सिरप के अगर साइड इफ़ेक्ट्स की बात की जाए तो इससे आपको डायरिया यानी लूज मोशन लग सकते हैं। लिहाजा कोई भी मेडिसन सिरप आप हमेशा अपने डॉक्टर के मशवरे के बाद ही इस्तेमाल करें।